बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाजरीन, की हाल चाल ने? ठीक ठाक हो? अल्लाह ताला हमेशा तुहानू ज़मीनी ते आसमानी आफतों तो महफूज रखन। तो प्यारे नाजरीन, अज की जिहड़ी वीडियो है वो भी एक खास बीमारी दे लई लैके मैं हाज़र होया। बड़ा खास नुस्खा है, बहुत अक्सीर और मुजरब नुस्खा है। उम्मीद है तुसीं इस तो ज़रूर फ़ायदा उठाओगे। और इंतहाई सस्ता और इंतहाई सादा और फ़कीराना नुस्खा है। प्यारे नाजरीन, नुस्खा इंशाल्लाह तुहाडे तक ज़रूर शेयर करना, लेकिन नुस्खा सुनने तो पहले एक बड़े ख़ास मौजू ते गलबात करना चाहना, क्योंकि रमज़ान शरीफ का महीना आ चुका है तो साढ़े सब लई यह बहुत ज़रूरी है कि इस महीने के अंदर अपने गरीब भैन भरावां का ख्याल करिए, ताकि वो भी अच्छे तरीके नाल रमज़ान शरीफ नूं सैलीब्रेट कर सकन। और अगे ईद के दिन आ रहे हैं तो खास तौर के उत्ते उन्हां लई ईद के दिन भी जिहड़े ने वो भी आसान हो जान। लॉकडाउन होने की वजह नाल खास तौर पर कई घरां दे चुल्हे बुझ गए हैं तो सानू चाहिए कि अपना जिहड़ा फितराना है कोशिश करिए कि कम अज़ कम ईद तो 10-15 दिन पहले जिहड़ा ना उन्हां तक जरूर पहुँचा दिता जाए, ताकि वो भी अपने घर दियां जिहड़ियां खुशियां ने उन्होंने सैलीब्रेट कर सकन। तो प्यारे नाजरीन, अगली गल यह है कि मेरिया बहुत सारिया वीडियो जिहड़ियां ने वो कुछ पंजाबी च सन, कुछ उर्दू के अंदर सन, लेकिन उर्दू बोलन च क्योंकि मैनू ज़रा थोड़ा जहा मसला पेश आ रहा है, क्योंकि मेरी वो मादरी ज़ुबान नहीं है। तो मैं सोचा कि मेरी मादरी ज़ुबान जिहड़ी है वो पंजाबी है, तो क्यों ना तुहाडे नाल मैं मादरी ज़ुबान के अंदर ही गुफ्तगू करा। तो प्यारे नाजरीन, वीडियो देखने तो पहले मेरे चैनल को सबसक्राइब कर लो और बैल आइकन ज़रूर प्रेस कर लो, ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो तुहाडे तक बआसानी तरीके नाल पहुँच सके। तो प्यारे नाजरीन, बीमारी असी दस रहे सी हिचकी दी। हिचकी एक ऐसा मर्ज़ है जिहड़ा कि कई दिन या कई घंटे इंसान नूं लगा रहिंदा है तो हिचकी हटन का नाम नहीं लैंदी। एक तो हिचकी आम खाना खांदे लगती है, वो 1-2 मिनट लिए हो जाती है, लेकिन अपने आप जरा ना ऑटोमैटिकली वो रफा दफा भी हो जाती है। लेकिन यह जिहड़ी हिचकी की मैं गल कर रहा, यह हिचकी कई दिन या कई घंटे लगी रहती है। इंतहाई सादा तो आसान नुस्खा है, ज़रूर इस्तेमाल करियो और यह तो फ़ायदा उठाओ। असल में बीमारी हुंदी किहड़ी वजह तो है कि जो मेदे के अंदर गर्मी तो खुश्की हो जाती है ना, तो ऑटोमैटिकली तौर के उत्ते हिचकी का मर्ज़ लाहक हो जाता है। साडे मेदे के अंदर खुश्की जो वध जाती है या गर्मी वध जाती है, कोई ना कोई मेदे के अंदर खराश पैदा हो जाती है, जिसकी वजह नाल हिचकी का मर्ज़ लाहक हो जाता है। प्यारे नाजरीन, करना तुसी इस तरह है कि हाफ लीटर आधा लीटर आइसक्रीम लैनी है, जिहड़ा भी तुहानू फ्लेवर पसंद होवे वो तुसी लै लवो, और कोशिश करो कि वो सारी आइसक्रीम जिहड़ी है ना तुसी खा लो। इंशाअल्लाह इन्ना काम करन नाल ही तुहाडी वो हिचकी जिहड़ी है वो रफा दफा हो जाएगी, और इंशाअल्लाह उस तो फ़ायदा उठाने तो बाद तुसी अपने भरा नूं ज़रूर दुआवां दिओगे। यह बहुत ही सादा तो फ़कीराना नुस्खा है, और किसी डॉक्टर को पैसे खर्चने की ज़रूरत नहीं पैनी। उम्मीद है तुहानू मेरी अज की वीडियो है ज़रूर पसंद आएगी और तुसी इस तो भरपूर फ़ायदा उठाओगे। और आखिर तो फिर मैं रमज़ान शरीफ के हवाले नाल खसूसी यही गल करना चाहना, अपने गरीब भैन भरावां नूं ज़रूर याद रखना। और अगर तुहाडे कोल फितराने तो इलावा भी गुंजाइश मौजूद है तो अपने गरीब और नादार भैन भरावां दे लई ज़रूर मदद करना, ताकि वो भी अपने बच्चों के अच्छे तरीके नाल ईद जिहड़ी है गुजार सकन। ऐसे वीडियो दे नाल मैं इजाज़त चाहना। अल्लाह हाफिज़।